अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे हवाई जहाज़ों के बारे में जो कि नाकाबिले यकीन हद तक बड़े हैं, जिनको देखकर आप यकीनन ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि इतने बड़े हवाई जहाज़ आखिर कैसे बनाए जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। नंबर 5 पर है बोइंग 747-400। ये एक वाइड बॉडी कमर्शियल जहाज़ है जिसका अपर डेक जहाज़ के अगले हिस्से में अलग से नजर आता है। इसकी लंबी तरीन परवाज़ 13,450 किलोमीटर है। इस जहाज में एक ही वक्त में 416 पैसेंजर्स सफर कर सकते हैं। इस जहाज की लंबाई 71 मीटर है और इसके परों का फैलाव 64 मीटर है। बोइंग 747 988 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। नंबर 4 पर है बोइंग 747-8i। ये भी एक वाइड बॉडी कमर्शियल जहाज है जो कि अमेरिका में बनाया गया। इसकी लंबी तरीन परवाज़ 13,450 किलोमीटर है। इस जहाज में एक ही वक्त में 465 पैसेंजर सफर कर सकते हैं। इस जहाज की लंबाई 76 मीटर है और इसके परों का फैलाव 68 मीटर है। यह जहाज भी 988 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। नंबर 3 पर है एयरबस A380-800। ये तीसरा बड़ा हवाई जहाज है जिसमें एक वक्त में 615 मुसाफिर सफर कर सकते हैं। ये एक डबल डेकर एयरक्राफ्ट है। इस जहाज की लंबाई 73 मीटर है और इसके परों का फैलाव 80 मीटर है। यह जहाज 1020 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। इसकी लंबी तरीन परवाज़ 15,700 किलोमीटर है। नंबर 2 पर है एंटोनोव AN-124। दुनिया का ये दूसरा बड़ा हवाई जहाज यूक्रेन की एंटोनोव कंपनी ने डिजाइन किया है। ये अब तक का सबसे भारी एयरक्राफ्ट है जो एक बार में 640 टन का वजन उठाने की ताकत रखता है, जिसकी वजह इस जहाज में मौजूद 6 टर्बोफैन इंजन हैं। इसकी लंबी तरीन परवाज़ 15,400 किलोमीटर है। यह जहाज 850 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। इस जहाज की लंबाई 84 मीटर है और इसका वजन 2,85,000 किलोग्राम है। तो फ्रेंड्स नंबर 1 पर है एयरलैंडर 10। एयरलैंडर 10 एक हाइब्रिड एयर व्हीकल है जिसकी लंबाई 92 मीटर है और इसके परों का फैलाव 44 मीटर है। लेकिन अभी तक इस एयरबस को कमर्शियल एक्टिविटी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। अभी तक इसकी टेस्टिंग जारी है। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।